मेरा ख्याल है भी थोड़ी सी इसको भूख लगी हुई है, सो खाना ढूंढ रही है, सांस चढ़ा हुआ बेचारी को, इसलिए सांस ले रही है मुँह खोल के। बाकी इसे डरने का नहीं, बहुत अच्छी मासूम सी क्यूट सी है। उसके बाद हम चले यहाँ पे, ओहो ये कौन है, और मैं उड्डी उड्डी जावा। देखिए यहाँ कैसे जवाब भी देती है, कितनी अक्लमंद मछली है। सो इनसे मिलने के बाद हम आगे बाहर। सो हमने सोचा थोड़ा सा दुबई बुर्ज खलीफा को भी देख लें कि कैसा लगता है। सो ये भी बेचारा उदास हुआ था, यहाँ बैठा हुआ, देखें कितने अंधेरे में, और इतनी देर में जो सूरज है वो भी नीचे आना शुरू हो गया था। हमने सोचा कि ना वापस की तरफ चलते हैं, तो यहाँ से निकले हम और आहिस्ता आहिस्ता करते हैं फिर मॉल के अंदर पहुँच गए। यहाँ पे ये कुछ चीज़ें लगी हुई थी, मुझे इनका नहीं पता क्या है। तो यहाँ से हम आगे गए तो यहाँ पे आपको ना एक मशीन नजर आएगी। अगर आप रास्ता भूल जाएंगे तो ये आपको रास्ता बताएगी। पहले आप उस पर क्लिक करेंगे तो ये बात नहीं मानेगी, बदतमीज़ है। दोबारा क्लिक करेंगे ऐसे करके, हो सकता है बात मान ले। तो आपको रास्ता बताएगी। रास्ता बताने के बाद अपना रास्ता देखना है, रास्ता समझना है और अच्छे से उस रास्ते पर चल पड़ना है। ठीक है।